मैंने एक गन लिए, ब्लॉक गन। अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इससे पहले ये गोली, ये भी गोली, ये है वो स्नैपचैट गन है और ना ये गन है। अभी इसको खोलता हूँ। इसको गोलियां कैसे लगानी है? ये इसकी गोलियां, ये है ये। इसको यहाँ से निकाला, ये इधर लगा दिया। आगे की तरफ लगा के दिखा, ये दो लगा के फिर आगे दिखा दूंगा। लगा दी तो नहीं लगा दी, डर गई। मैं इसको करते हैं। मैंने गोली चला दी और अभी मैं इसको लूट करूँगा तो इसका शेल निकलेगा। ये देखो मुझे जा रहा है और ये मैंने फिर से गोली चलाई और फिर ये फटक देते। इसकी आवाज़ सुनो तो। अब ये खाली हो चुकी है पूरी। गाइस ये